हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, आई होप आप सभी लोग अपकमिंग पीटी 2021 एग्जाम के लिए बहुत अच्छे से प्रिपेयर कर रहे हैं बच्चे. एंड यू नो दैट एग्जाम विल बी कंडक्टेड ऑन 10th अक्टूबर एंड ऑलमोस्ट 2 months आर लेफ्ट फॉर दिस एग्जाम. एज यू नो दैट फ्रॉम द लास्ट 3 to 4 ईयर्स देर आर सो मैनी डिजर्विंग कैंडिडेट्स. आप अपने किसी फ्रेंड से बात करके देखिएगा, देर आर सो मैनी स्टूडेंट्स जो पीटी में जीएस में 110 120 प्लस स्कोर लाने के बावजूद भी नॉट एबल टू क्वालिफाई दिस एग्जाम बिकॉज ऑफ सीसेट पेपर 2. ठीक है बेटा, तो टुडे वी विल बी डिस्कसिंग अबाउट दैट पेपर ओनली. सो फर्स्ट ऑफ ऑल माई इंट्रोडक्शन, माई नेम इज दिनेश कौशिक एंड आई एम द faculty at Passion IAS Academy, and today we are going to start our new YouTube channel by the name of EduCard24. My dear, I have scored 99.5 plus percentile in CAT 2 times and teaching for almost 12 years for CAT, and for the last 10 years I am teaching for Civil Services Aptitude Test, that is CSAT, and I am just about to finish a book on CSAT. During this career, I have trained more than 50,000 students for various exams, whether it is CAT, SSC, Bank PO, CDS, CAPF, Railway, in sabhi exams ke liye. But today we will be specifically focusing upon CSAT paper only. My dear, almost every student who has visited Old Rajendra Nagar for civil services preparation must be knowing the name of Passion IAS Academy, and we at Passion IAS Academy are helping the students for the last 10 years to prepare for CSAT paper. So my dear students, today I am really excited and happy to announce that from today onwards we are going to start a YouTube lecture series at our new platform EduCard24. My dear, in this lecture series what we will be discussing, we will try to cover the questions from the previous year starting from 1988 till PT 2020 exam. Ye sare jo questions hai inko hum chapter wise we are going to discuss there, so it will be a kind of revision for all of you. Along with these questions we will be discussing the concept related to that question, as well as the short trick how you should approach in the exam for that specific question. My dear, I think this course is designed in such a manner that it is going to help every serious aspirant, whether that student is just about to start CSAT preparation, or if anybody is already taking a coaching from some coaching institute, or for those students who have already taken the coaching for CSAT and want to give a brush up to their concept and want to revise it. So this course is designed for everybody, and I hope all of you will enjoy this journey with me. And without further wasting any time, let's begin the course. So my dear, by going through the previous year papers, I have come to the conclusion that number system is the most important topic from your basic numeracy perspective. My dear, number system, from this chapter in CSAT 2019 there were 8 questions, and CSAT 2020 was full of number system, and there were 15 questions from number system. I am going to cover all the questions starting from 1988 onwards, but ye question aise nahi karunga ki ek particular year ke question ek saath discuss kar diye. What I will try to do, I will discuss a concept and then try to cover all the questions that are based on that concept, wo chahe jis bhi year mein aaye ho. Theek hai na beta? Chalo sabse pehle number system mein basic kya hota hai beta? Real number. So number 3 पढ़ लेते बेटा, real number. Now I'll give you the definition also. Real number, real numbers are further broken into rational and irrational numbers. Rational numbers
irrational numbers, and rational numbers are integers and fractions. Integers and fractions. Okay, beta. Integers are of three types: positive integer, zero, negative integer. Fractions are of two types: proper fraction and improper fraction. Proper and improper. ठीक है, so ये हमारा number tree है बेटा, ठीक है ना. Further, positive integers can be converted into even number, odd number, something like this. Positive integers को हम further break कर सकते हैं, even numbers, odd numbers, even and odd. Okay, तो real number, ठीक है ना. I won't go into that much detail here. जितना हमारे question के लिए requirement होगा उतना बता दूंगा. Real number, any number that you can think of, you have heard of or you have seen is called a real number. कोई भी number जो real number line पे plot कर सकते हैं, that is called a real number. जैसे कि बेटा, whether it is 5, minus 2, positive, negative, fraction 2.5, root 2, any number. So 1.7329 7328 something like this. कोई भी नंबर जो आप सोच सकते हो, स्क्वायर रूट ऑफ ए नंबर, क्यूब रूट ऑफ ए नंबर, ऑल दीज आर रियल नंबर. फाइन, चलो बाकी डेफिनेशंस. रैशनल नंबर, एनी नंबर विच कैन बी रिटन इन द फॉर्म ऑफ पी अपॉन क्यू. इसका डेफिनेशन मैं बाद में बताऊंगा. इरेशनल नंबर्स आर नॉट ए पार्ट ऑफ आवर सिलेबस, ठीक है ना. तो प्रॉपर एंड इम्प्रॉपर फ्रैक्शन, ये भी मैं आपको बताता हूँ बेटा. Integers, integers are positive integers, zero and negative. Positive integers, you know that the counting numbers 1, 2, 3, 4, dash, dash, 0, you know. Negative integers, minus 1, minus 2, minus 3, like this. Even and odd, already know. Even number which is divisible by 2, odd number which is not divisible by 2, ending with 1, 3, 5, 7 and 9. Yeh definition hai. Fraction beta, जैसे कि 2 अपॉन 5, दिस इज ए फ्रैक्शन, और यू कैन से 0.4, दिस इज ए फ्रैक्शन. इफ ए फ्रैक्शन इज लेस देन 1, जैसे 2 अपॉन 5, इफ द नोमिनेटर पार्ट, दिस इज कॉल्ड नोमिनेटर एंड दिस इज कॉल्ड डिनोमिनेटर. इफ नोमिनेटर इज लेस देन डिनोमिनेटर, इट इज प्रॉपर. एंड इम्प्रॉपर मैं कह सकता हूं बेटा, प्रॉपर फ्रैक्शन इज लेस देन 1 और इम्प्रॉपर फ्रैक्शन इज मोर देन 1. क्लियर है? और थोड़ा सा क्लैरिटी लेके आते हैं. अभी जो हम क्वेश्चन डिस्कस करेंगे उसमें हम पॉजिटिव इंटीजर्स के बारे में ही थोड़ा सा डिटेल में पढ़ लेते हैं बेटा. चलो, नाउ आई विल गिव यू टू और थ्री मोर डेफिनेशंस, उनके ऊपर क्वेश्चंस आएंगे हमारे. फर्स्ट इज नेचुरल नंबर्स. व्हाट आर नेचुरल नंबर्स? My dear, all positive integers are called natural numbers. So they will start from 1, 2, 3, 4. These are natural numbers. Whole numbers? Whole numbers starts from 0. So whole numbers, can I say 0 and positive integers together are called whole numbers. Fine. So whole numbers start from 0 and positive integers start from 1. Now, can I say all natural numbers are whole numbers? Yes. Can I say all whole numbers are natural numbers? No. Zero is a whole number, but it is not a natural number. I hope it is clear. So difference natural number and whole number, simply definition beta. Then next is prime numbers. What are prime numbers? Prime numbers. Any number which is divisible by 1 and itself only. कोई भी ऐसा number which has exactly two factors, 1 and itself only, is called a prime number. So smallest prime number is 2, then 3, then 5, 7, 11, 13, like this. तो my dear, 2 is the only prime number which is even. Fine. तो ये हमारा अभी तक का concept था. Fine. So I think I can erase it and you understood it.
प्राइम नंबर. एंड एक और छोटा सा क्वेश्चन, इन टूडेज क्लास आई विल डिस्कस समवेयर अराउंड 8 to 10 क्वेश्चन, 8 questions फ्रॉम द प्रीवियस ईयर. उनमें जो जो कॉन्सेप्ट यूज हो रहे हैं एक बार में यहां पर लिख देता हूं बेटा. नाउ वट इज द डिविजिबिलिटी रूल ऑफ थ्री, डिविजिबिलिटी रूल ऑफ थ्री, डिविजिबिलिटी रूल ऑफ थ्री इज दैट सम ऑफ द डिजिट्स मस्ट बी डिविजिबल बाय थ्री. सम ऑफ द डिजिट्स मस्ट बी डिविजिबल बाय थ्री. सपोज देर इज ए नंबर 1, 4, 3, 7, 9. नाउ वट इज द सम ऑफ द डिजिट्स 1 + 4 + 3 + 7 + 9. एक बार ऐड करके देखते बेटा, 1 + 4 is 5, 5 + 3 is 8, 8 + 7 = 15, 15 + 9 = 24. माय डियर, बिकॉज दिस 24 इज डिविजिबल बाय 3, सो दैट्स व्हाई दिस नंबर इज ऑल्सो डिविजिबल बाय 3. ओके, नाउ एक और नंबर ले लेता हूं बेटा, 1, 5, 3, 9, 2. What is the sum? 1 + 5 = 6 + 3 = 9 + 9 = 18 + 2 = 20. Sum is coming out to be 20. So this number is not divisible by 3. तो हमने देखा कि what are whole numbers, natural numbers, divisibility rule of 3. One more concept बेटा, एक और concept की हम बात करेंगे. If there is a 2-digit number, or suppose there is a 3-digit number A, B, C. If this is a 3-digit number, like 532, ये number. Can I write this number as 5 × 100? 5 is at 100 place. जैसा छोटी classes में करते थे, write the place value of these numbers. Plus 3 × 10, 3 is at 10th place. Plus 2 × 1. ऐसे लिख सकते थे. Similarly, if this is a number ABC. Can I write this number as 100A plus 10B plus C? Clear है? तो ये आपको याद रखना है बेटा, ठीक है ना? चलो, अगर आप इस नंबर के डिजिट को रिवर्स ऑर्डर में लिखोगे तो नंबर क्या बनेगा? C B A. Now what will be the number? इसको कैसे लिख सकते हो बेटा? 100C plus 10B प्लस ए. ओके, आई थिंक जो भी हमने कॉन्सेप्ट पढ़ा है इट वॉज नॉट ए डिफिकल्ट क्वेश्चन. नाउ वी आर गोइंग टू कवर 8 questions बेस्ड ऑन दिस कॉन्सेप्ट. जो भी मैंने आपको पढ़ाया है इसी के ऊपर हम डिस्कस करेंगे, ठीक है बेटा? चलिए पहला क्वेश्चन देखते बेटा. फर्स्ट क्वेश्चन ऑन योर स्क्रीन, एक बार आप देख लीजिएगा, स्क्रीन पे आपको क्वेश्चन दिख रहा होगा. क्वेश्चन कहता है बेटा, दिस वाज आस्क्ड इन सीसेट 2020 एग्जाम. क्वेश्चन इज, फॉर व्हाट वैल्यू ऑफ एन द सम ऑफ द डिजिट इन द नंबर 10 to the power n + 1 is 2. सम ऑफ द डिजिट इज 2. बट ऑप्शंस देखो बेटा, ऑप्शंस क्या लिखे हैं? फॉर एन इज इक्वल टू 0 ओनली, एन कैन बी एनी होल नंबर, एन कैन बी पॉजिटिव इंटीजर ओनली, एन कैन बी एनी रियल नंबर, ठीक है ना? ऐसा कुछ दिया हुआ है. तो एक काम करते बेटा, पहले मैं क्या पुट करता हूं, पुट n इज इक्वल टू 0. इफ यू पुट n इज इक्वल टू 0, यू विल गेट 10 to the power 0 + 1. वी नो दैट एनी नंबर टू द पावर 0 इज 1. किसी भी नंबर का कोई भी, किसी भी नंबर का पावर 0 1 होता है. सो दिस विल बी 1 + 1 = 2. इसका मतलब फर्स्ट ऑप्शन इज सेटिस्फाइंग. बट जल्दबाजी ना करें कि फर्स्ट को ही मैं मार्क कर देता हूं, ठीक है ना? ऐसा आपने नहीं करना है. नाउ लेट्स गो फॉर अनदर वैल्यू ऑफ n. n इज इक्वल टू 1. अगर मैं n को 1 पुट करूंगा तो व्हाट यू विल गेट? 10 to the power 1 + 1, दिस इज 11. 11 में भी सम ऑफ द डिजिट्स इज 2. चलो n को मैं 2 पुट करूं बेटा तो ये क्या बनेगा? 10 to the power 2 + 1. So 10 to the power 2 is 100 + 1, 101. तो इसमें भी सम ऑफ द डिजिट्स इज 2. तो माय डियर, एक चीज तो क्लियर हो गया है, एन को मैं 0 ले सकता हूं, पॉजिटिव इंटीजर भी ले सकता हूं. बट अगर आप एन को अंडर रूट 2 लोगे
10 टू द पावर रूट 2 प्लस 1। देखो बेटा 10 का अंडर रूट विल कम आउट टू बी इन फ्रैक्शन, वो फ्रैक्शन में जाएगा, ठीक है ना। जब कोई नंबर फ्रैक्शन में चला जाता है तो हम उसका सम ऑफ द डिजिट्स डिफाइन नहीं कर सकते। सो इसका मतलब n का वैल्यू रूट में नहीं हो सकता, n का वैल्यू क्या हो सकता है, जीरो हो सकता है और पॉजिटिव इंटीजर हो सकता है। ओके माय डियर, सो n कैन बी जीरो और पॉजिटिव इंटीजर। तो अभी हमने डेफिनेशन पढ़ा था बेटा, जीरो एंड पॉजिटिव इंटीजर्स टुगेदर आर कॉल्ड, क्या बोलोगे बेटा, जीरो और पॉजिटिव इंटीजर्स टुगेदर आर कॉल्ड होल नंबर्स। सो आवर आंसर इज फॉर एनी होल नंबर। तो देखो बेटा ये क्वेश्चन, मतलब इसके लिए मैथमेटिशियन होना जरूरी नहीं है, यू कैन सिंपली यूज द ऑप्शंस। अगर आपको डेफिनेशन क्लियर है व्हाट आर होल नंबर्स, नेचुरल नंबर्स, ठीक है ना, तो यू कैन जस्ट पुट द ऑप्शंस एंड गेट द आंसर। नाउ यू जस्ट सी द सेकंड क्वेश्चन ऑन योर स्क्रीन। लेट एक्स वाई जेड बी ए 3-digit नंबर वेयर एक्स प्लस वाई प्लस जेड is not a multiple of 3, x plus y plus z is not a multiple of 3, then x y z plus y z x plus z x y is not divisible by, this is again CSAT 2020 paper बेटा, ठीक है ना। चलो करते हैं इस क्वेश्चन को सोल्व। अब भी मैंने आपको बताया बेटा, पहले हम इस क्वेश्चन को लिखते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है बेटा, x y z plus y z x plus z x y, z x y, my dear, क्या मैं इस नंबर को लिख दूं 100 x plus 10 y plus z, आप इस नंबर को क्या लिखोगे, 100 y plus 10 z plus x, how will you write this part, 100 z प्लस 10x प्लस y एंड वी हैव टू एड ऑल ऑफ देम, इनको अगर आप एड करोगे तो बेटा 100x प्लस x प्लस 10x तो कितना बना, ट्रिपल 1x प्लस y की टर्म्स देखोगे बेटा 10y प्लस 100y, 110y प्लस y दैट इज 111y, सिमिलरली द रिमेनिंग पोर्शन इज 111z। तो इनको हम देखते बेटा 111 can be taken common, so that will be 111 times x plus y plus z. Okay? तो x, y, z का कोई भी value रहेगा, it will come like this. I hope it is clear. अब options देखते हैं बेटा. This number is always divisible by. हमें बताना है कि ये किससे divisible होगा. Options देखते हैं बेटा 3. Now it is given that x plus y plus z, this is not divisible by 3. अगर ये चीज है डिविजिबल नहीं है तो दिस पार्ट हैज टू बी डिविजिबल। चलो इसको देखते हो बेटा, तो व्हाट यू विल गेट, सो 3 × 37 इंटू एक्स। अब एक चीज का और ध्यान रखना, यहां पे क्वेश्चन में लिखा इज नॉट डिविजिबल बाय, ये नहीं बताना कि किससे डिविजिबल है, इज नॉट डिविजिबल बाय फर्स्ट ऑप्शन 3, क्या ये 3 से डिविजिबल है, यस 3 से डिविजिबल है। Then 9, क्या ये 9 से divisible होगा, नो बेटा 9 का divisibility rule देखो, this part is divisible by 3, लेकिन ये part 3 से divide नहीं हो रहा, इसका मतलब 9 से divide होने का मतलब है 3 से मैं दो बार divide कर सकता हूँ, I can divide the number 2 times by 3, लेकिन एक बार 3 से divide हो रहा है, दो बार नहीं हो रहा है, so 9 will be the answer, it is not divisible by 9. Next option बेटा 37 given है, तो 37 से it is divisible. And x plus y plus z is also in the product, so it is divisible by x plus y plus z also. So answer is 9, it is not divisible by 9. So before going to the next question, ek chota sa concept dekhte beta. Chalo. Dekho beta, I have two numbers. One number is 27. एंड अनदर नंबर इज 5. चलो मुझे 10 लेके आना है इन नंबर्स में से, 10 लेके आना है, आई वॉन्ट टू गेट 10. तो माय डियर ये तो नंबर्स हैं, इन नंबर्स में देखो आई कैन इजीली से दैट 27 इज बिगर देन 5. तो एक बार देखो, अगर मुझे 10 लेके आना है तो बेटा 27 में से 17 माइनस करना पड़ेगा
एंड 5 में 5 को ऐड करना पड़ेगा. गेटिंग मी और नॉट? चलो, नहीं आया होगा समझ में. सोचो बेटा, आई हैव टू नंबर्स एक्स एंड वाई. मेरे पास दो नंबर है एक्स और वाई. अगर मैं एक्स में 5 ऐड करूं और वाई में से 2 माइनस कर दूं, देन दिस विल बिकम इक्वल इफ दिस इज गिवन. सपोज आई ऐड 5 इन एक्स एंड सब्ट्रैक्ट 2 फ्रॉम वाई, देन दिस नंबर्स विल बी इक्वल. सो विच इज द बिगर नंबर? तो ऑब्वियसली बात है, y को इसके बराबर लाने के लिए 2 से लेस करना पड़ेगा. इसका मतलब y शुड बी ए बिगर नंबर. y बड़ा है, बड़े में से कुछ माइनस करोगे और छोटे में कुछ ऐड करना पड़ेगा, देन ओनली दीज कैन बिकम इक्वल. फाइन. सो अभी क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे होगा बेटा. दिस वॉज आज दिन, आप पूछेंगे इतना इजी क्वेश्चन कैसे. दिस वॉज आज दिन सी सेट 2020 एग्जाम. जल्दी से करें इसको. Let P, Q, R and S be the natural numbers such that P minus 2016 equal to Q plus 2017 is equal to R minus 2018. This is also equal to S plus 2019. ऐसा कुछ दिया है. Then we have to find the largest of these. P, Q, R, S में से largest कौन सा होगा? मुझे पता है बेटा, बड़े नंबर में से माइनस करना पड़ेगा. बड़े नंबर में से माइनस करना पड़ेगा. तो यहां पे देखो, इसमें तो हमें ऐड कर रहे हैं, तो इट मींस क्यू इज नॉट द लार्जेस्ट नंबर, एस इज नॉट द लार्जेस्ट नंबर, बिकॉज इनमें कुछ ऐड करना पड़ रहा है. ठीक है ना? ऐड कर रहे हो मतलब उसको इंक्रीज करना पड़ रहा है. इंक्रीज कब करोगे? जब वो पहले से छोटा होगा नंबर. नाउ जो बड़ा नंबर होगा उसे रिड्यूस करने के लिए हमें ज्यादा माइनस करना पड़ेगा टू मेक देम इक्वल. फाइन. तो बेटा, we are subtracting 2016 from P and 2018 from R. तो obviously R में से ज्यादा माइनस करना पड़ रहा है, तो R has to be the larger number out of P and Q. So our answer will be R. ठीक है? चलिए. और we can say ये minus 2018 will come here. It will become P minus 2016 प्लस 2018, दैट इज द वैल्यू ऑफ आर. सो इसको सोल्व करोगे तो P प्लस 2 इज इक्वल टू आर. तो आई कैन से दैट आर इज इवन टू मोर देन P. ठीक है ना? बट इतना डिटेल में जाने की जरूरत आपको नहीं है. ठीक है ना? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते बेटा. Now see the next question. How many? This question is my favorite question, beta. Fine. Why so? देखते हैं अभी. How many 5-digit prime numbers can be obtained? 5-digit prime numbers can be obtained by using all the digits 1, 2, 3, 4, 5. विदाउट रिपीटेशन. इसका मतलब सबको यूज करना पड़ेगा. 5 digits हैं बेटा और 5 digit के नंबर हैं. तो एग्जाम में व्हाट हैपेंड, मेनी स्टूडेंट केम टू मी जस्ट आफ्टर द एग्जाम, दे कॉल्ड मी कि सर दिस क्वेश्चन वाज फ्रॉम परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन, तो हमसे बना नहीं. मैंने उनको कहा बेटा, दिस क्वेश्चन इज नॉट फ्रॉम परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन. यू हैव टू मेक 5 digit नंबर, 4 digit नंबर, नथिंग लाइक दिस. बिकॉज क्वेश्चन में क्या पूछा है, हाउ मेनी 5 digit प्राइम नंबर्स, नंबर हैज टू बी प्राइम नंबर. इन सबको आपने ज्वाइन करना है बेटा, सबको यूज करना है. तो आप जिस मर्जी फॉर्मेट में इनको लिखें, जैसे आप लिखें 1, 3, 2, 5, 4, ऐसा कोई भी नंबर आप बनाएंगे, बट कैन आई से सम ऑफ दीज डिजिट विल ऑलवेज बी 15? भाई इनको जिस मर्जी सीक्वेंस में आप अरेंज कर दो, देयर सम हैज टू बी 15. बट अगर इनका सम 15 होगा, देन कैन आई से दिस नंबर विल ऑलवेज बी डिविजिबल बाय 3? अभी 3 का डिविजिबिलिटी रूल हमने डिस्कस किया था. इफ सम ऑफ द डिजिट्स इज डिविजिबल बाय 3, देन द नंबर विल बी डिविजिबल बाय 3. और प्राइम नंबर का डेफिनेशन क्या था बेटा? प्राइम नंबर इज द नंबर हैविंग एग्जैक्टली 2 फैक्टर्स, 1 एंड इटसेल्फ ओनली, खुद को और एक को छोड़ के किसी से डिवाइड ना हो. बट दिस नंबर विल ऑलवेज बी डिविजिबल बाई 3. ऐसा कोई भी आप नंबर बनाओ,
3, 5, 2, 1, 4 कोई भी नंबर आप बनाओ, ऑल ऑफ दीज नंबर्स विल बी डिविजिबल बाय 3. तो इसका मतलब कोई भी नंबर प्राइम नंबर नहीं होगा. सो हाउ मेनी नंबर्स यू कैन मेक, आंसर विल बी 0. सो दिस काइंड ऑफ प्राइम नंबर्स आर नॉट पॉसिबल बाय यूजिंग दीज 5 digits. ओके माय डियर, ठीक है ना. तो ये बहुत ही इजी क्वेश्चन था, स्टूडेंट ने सिर्फ क्वेश्चन पढ़ा और उसको छोड़ दिया, ठीक है ना. थोड़ा सा डेफिनेशन का ध्यान रखते. यूपीएससी बेटा आपसे कैट के क्वेश्चन नहीं पूछ रहा है. हाँ, एक दो क्वेश्चन आए हैं 2020 में भी, देयर वाज अ क्वेश्चन विच आई यूज टू टीच इन कैट, जिसमें नंबर ऑफ जीरोज निकालना है, दैट वी आर गोइंग टू डिस्कस इन द नेक्स्ट क्लास, ठीक है ना. फ्रॉम नंबर सिस्टम ओनली समवेयर अराउंड 48 टू 50 क्वेश्चंस हैव बीन आस्क्ड, तो वो सारे के सारे हम कवर करेंगे इस सीरीज में. नेक्स्ट देखते बेटा. नाउ सी द नेक्स्ट क्वेश्चन ऑन स्क्रीन. लेट 8-digit नंबर लीव्स रिमाइंडर 0 व्हेन डिवाइडेड बाय 3. हाउ मेनी वैल्यूज ऑफ बी आर पॉसिबल. ये सीसेट 2019 का क्वेश्चन है बेटा. डिविजिबिलिटी रूल ऑफ 3, सम ऑफ द डिजिट्स मस्ट बी डिविजिबल बाय 3. एंड डिजिट्स का वैल्यू क्या हो सकता है बेटो बच्चे, फ्रॉम 0 to 9 ओनली, दीज आर द डिजिट्स. चलो एक बार देख लेते बेटा. सो नंबर इज रिटन हेयर. सो फर्स्ट ऑफ ऑल लेट अस ट्राई टू फाइंड सम ऑफ द डिजिट्स ऑफ द नंबर 4 + 2 + 5 + 2 + 7 + 4 + 6 + b. Fine, my dear. So this part has to be divisible by 3. ये कितना आ रहा है बेटा? This is coming out to be 30 + b. Now this will be divisible by 3. If this sum is divisible by 3, तो b का क्या value हो सकता है? Can I put b is equal to 0? Yes, if you put b is equal to 0, then this will be 30/3 divide ho raha beta. You can put b is equal to 3. Agar aap b ko 3 put karoge to then this is 33. 33 is divisible by 3. B can be 6. 6 rakhoge to beta this is 30 + 6. 36 is divisible by 3. 9 rakhoge to 39. 39 is also divisible by 3. Remember, question does not ask what is the value of B. Question पूछ रहा है B can take how many different values. तो B की कितनी values हो सकती हैं बेटा? B can take 4 different values. Our answer is 4. B के 4 अलग अलग values हो सकती हैं. So my dear, next question. A number 136 when added to 5B7. 5B7 gives us a sum 7A3, which is divisible by 3. The only possible value of B is, पहले देखो बेटा, this part is divisible by 3. This is given in the question. तो इसको add करोगे बेटा, 7 + a + 3, that is coming out to be 10 + a. 10 + a is divisible by 3. तो a का value क्या हो सकता है बेटा? A can be 2. 2 रखोगे तो 12. A can be 5, A can be 8. ये A की values हैं. Getting me or not? Question says that this number, when these two are added, we are getting the answer as 7A3. This is divisible by 3. तो इसका मतलब A की क्या values हो सकती है बेटा? 10 + a must be divisible by 3. तो A can be 2, 5 or 8. These are the possible values of A. हमें बताना है B का value क्या होगा. What is the value of B? चलो 6 + 7 = 13 का यहां पे 3 आ जाएगा. चलो 1 इधर कैरी फॉरवर्ड होगा बेटा. ओके चलो अब बात करते बेटा इधर वाला पार्ट. 1 + 5 = 6. 1 + 5 = 6 लेकिन यहां पे 7 आया है. 1 + 5 = 6 बट यहां पे 7 आया है. इसका मतलब यहां से एक कैरी आगे गया होगा. अंडरस्टैंडिंग और नॉट? सोच के देखो बेटा. 3 + 1 = 6 + 7 = 13. 13 का हमने 3 लिखा, यहां पे 1 कैरी इधर गया, ठीक है ना. चलो अब हम राइट लेफ्ट मोस्ट पार्ट की अगर बात करेंगे. सो दिस इज 1 + 5 = 6 लेकिन यहां पे 7 लिखा है. इसका मतलब जब हम इसको ऐड करेंगे 1 + 3 = 4, 4 + b
यहाँ पे ए जो आ रहा है दिस हैज टू बी ए टू डिजिट नंबर, ये टू डिजिट नंबर आएगा तो हम ए यहाँ पे लिखेंगे, इधर कैरी फॉरवर्ड जाएगा, क्लियर है? चलो देखते हैं भाई, आई होप इट इज क्लियर। चलिए तो 1 + 3 = 4, 1 + 3 = 4, तो देखो बेटा 4 में क्या ऐड करें, 4 में क्या ऐड करें यहां पे कि एक टू डिजिट नंबर आ जाए। तो बेटा 4 + 6, 4 + 7, 4 + 8 ऐसा कुछ हो सकता है, ठीक है ना? चले ऑन दैट, ए की जो वैल्यूज हैं वो या तो 8 या 5 या 2, यही हो सकती है, ठीक है ना? चलो 1 + 3 = 4, तो अगर मैं b को 4 रखूंगा बेटा, इफ आई पुट b इज इक्वल टू 4 देन 1 + 3 = 4, 4 + 4 = 8, यहाँ पे 8 आ जाएगा, बट नेक्स्ट जो होगा 1 + 5 वो 6 होना चाहिए था, यहाँ पे 7 दिया हुआ है, इसका मतलब a's वैल्यू इज नॉट 8, इट मीन्स b's वैल्यू इज नॉट 4, ओके? चलो नेक्स्ट की बात करते बेटा, अगर a का वैल्यू 5 होता, a का वैल्यू 5 होता तो यहाँ पे 1 + 3 = 4, तो b का वैल्यू कितना होना चाहिए था बेटा, b का वैल्यू 1 होना चाहिए था, तो b का वैल्यू 1 + 3 = 4, 4 + 1 = 5, यहाँ पे 5 आ गया, फिर भी कैरी फॉरवर्ड नहीं जा रहा है, इसका मतलब a कैन नॉट बी 5, सो b कैन नॉट बी इक्वल टू 1, तो ये दोनों ऑप्शन हट गए, इसका मतलब गारंटी होगी कि a का वैल्यू 2 होगा, a का वैल्यू 2 होगा, तो वो कब पॉसिबल है बेटा, 1 + 3 = 4, तो यहाँ पे 2 कैसे आ सकता है, when I put b is equal to 8, 1 + 3 = 4, 4 + 8 = 12, 12 का 2 यहाँ पे आ जाएगा, 3 ऑलरेडी था, 1 कैरी फॉरवर्ड, 1 + 1 = 2, 2 + 5 = 7, ओके माय डियर, आप वेरीफाई कर सकते हो बेटा, 136 प्लस बी का वैल्यू 8 आया, 587, दिस इज कमिंग आउट टू बी 723, वेयर 723 इज डिविजिबल बाय 3, क्लियर है? बहुत ही प्यारा क्वेश्चन था, ठीक है ना? चलिए सिमिलरली देयर वाज अनदर क्वेश्चन इन सीसेट 2020 एग्जाम आल्सो, सो दैट क्वेश्चन यू कैन सी ऑन योर स्क्रीन, यहां पे लिखा होगा बेटा, देखो एक बार क्वेश्चन, क्वेश्चन इज a3 bc एंड de2f, ओके D2F are 4 digit numbers where each letter represents a different digit greater than 3. बेटा तीन से बड़े कितने digit होते हैं हमारे पास? 6 digit होते हैं, 3 से बड़े 4, 5, 6, 7, 8, 9, 6 digit होते हैं, and we are having 6 different letters. इसका मतलब A, B, C, D, E, F की जो values होंगे वो 4, 5, 6, 7, 8, 9 में से ही कोई होंगे, ठीक है ना? I hope it is clear. So now, if the sum of these numbers is 15902, 15902, then the difference between the values of A and D, difference की बात कर रहा है बेटा, difference का मतलब है A minus D और D minus A, what is the difference of their values? चलो एक बार ट्राई करके देखते बेटा, पहले c + f = 2, बट इट इज गिवन दैट ऑल द दीज डिजिट्स ए बी सी डी ई एफ आर ग्रेटर देन 3, तो बेटा 3 से बड़े दो नंबर्स को ऐड करोगे तो यू कैन नॉट गेट 2 नहीं, इसका मतलब यहां पे 12 आया होगा, सो विच टू डिजिट्स गिव्स अस यू ए सम ऑफ 12, सम ऑफ 12, तो देखो बेटा सम 12 कैसे हो सकता है, 6 + 6 हो सकता है, 5 + 7 हो सकता है, और क्या हो सकता है भाई, 4 + 8 हो सकता है, गेटिंग मी ऑर नॉट, 12 तो तभी आ सकता है हमारे पास, बट ए बी सी डी ई एफ आर द डिस्टिंक्ट डिजिट्स, इसका मतलब दोनों 6 नहीं हो सकते, दिस इज नॉट पॉसिबल,
ओके माई डियर, चलो अब एक बार के लिए मैं मान के चलो हूं कि भाई 5 + 7 है, एक बार ट्राई करके देखते हैं। चलो मैं यहां पे लिख देता हूं बेटा, इफ c इज इक्वल टू 5, इफ c इज इक्वल टू 5 एंड f इज इक्वल टू 7, f इज इक्वल टू 7, देन 5 + 7 इज इक्वल टू 12, 2 यहां पे आ गया, 1 कैरी फॉरवर्ड होगा। ओके बेटा, 5 + 7 इज 12, 12 का 2 यहां पे होगा, 1 कैरी फॉरवर्ड होगा। नेक्स्ट पार्ट क्या है बेटा, b 2 0। अब यहां से मैं बोल सकता हूं बेटा 1 + 2 = 3, यहां पे 10 बना होगा, ये 0 कैसे आ सकता है, 1 कैरी फॉरवर्ड हुआ, 1 + b + 2 must be 0, ये 0 तो नहीं होगा, तो इट हैज टू बी 10, तो क्या होना चाहिए, 1 + 2 = 3, तो b का वैल्यू कितना हो जाएगा बेटा, 7 होगा, इट मींस c इज इक्वल टू 5, f की वैल्यू 7, b का वैल्यू कितना लिया बेटा आपने, 7 लेना पड़ेगा। गेटिंग मी और नॉट, 1 + 2 = 3, 3 + b का वैल्यू 7 होना चाहिए, b हैज टू बी इक्वल टू 7, बट अगेन रीड दिस स्टेटमेंट, a b c d e एंड f आर डिस्टिंक्ट डिजिट्स। बेटा जब आपने f को 7 लिया है तो b कैन नॉट बी इक्वल टू 7, इसका मतलब दिस केस इज ऑल्सो नॉट वैलिड। तो बेटा दो ही तीन पॉसिबिलिटी बनती थी, उनमें से दो पॉसिबिलिटीज हमने रिजेक्ट कर दिया है, तो जो बच गया दैट हैज टू बी द आंसर, ठीक है ना, जो रिमेनिंग है दिस हैज टू बी द आंसर, तो इसका मतलब इट हैज टू बी 4 and 8। चलिए मैं यहां से इरेज करता जा रहा हूं बेटा, आप किसी को भी 4 किसी को भी 8 ले सकते हो, आई एम अज्यूमिंग सी इज 4 एंड एफ इज 8, एफ इज 8, 4 + 8 = 12, 12 का 2 यहां पे होगा, 1 कैरी फॉरवर्ड जाएगा। ओके बेटा, नाउ 1 + 2 = 3, तो यहां पे 0 कैसे आ सकता है, जब ये 10 बने, 1 + 2 = 3, सो इट मींस बी हैज टू बी 7। ओके बेटा, बी हैज टू बी 7, ये आ गया, 1 + 7 = 8, 8 + 2 = 10, सो 1 कैरी फॉरवर्ड। Now, 1 was from the carry, 1 + 3 = 4, so how can I get 9? 4, how can I get 9? My dear, one thing is certain that it cannot be 19, because 4 plus any digit cannot give you a 19 value, okay beta? Because if this is 3 plus 4, 3 plus 1, 4, so E cannot be 15, so it means E has to be 5. 1 + 3 = 4, 4 + 5 = 9। Now further there is no more carry, अब कोई carry नहीं बचा बेटा, 1 + 3 = 4, 4 + 5 = 9। अब हमारे पास दो digit बचे हैं बेटा, कौन कौन से digit बचे हैं, 6 and 9। Now we are left with 6 and 9, 6 + 9 = 15, so but we don't know then d will be 9 or a is 9 then d will be, इनका ऑर्डर हमें नहीं पता, इफ a is 6 d is 9, इफ a is 9 d is 6, तो उनका ऑर्डर हमें नहीं पता, दैट्स व्हाई दे आर आस्किंग व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन a एंड d, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन द वैल्यूज ऑफ a एंड d, क्लियर है, सो डिफरेंस बिटवीन a एंड d इज 9 - 6, 3 विल बी द डिफरेंस, बट ए और डी में से बड़ा नंबर कौन सा होगा, बड़ा डिजिट कौन सा होगा, दैट वी डू नॉट नो, सो दिस इज द आंसर। नाउ द लास्ट क्वेश्चन इज क्वाइट ट्रिकी, दिस वाज आस्क्ड इन सिविल सर्विसेज एग्जाम इन 1988। अर्ली व्हाट वाज देयर बेटा, देयर वाज नो सी सेट सेपरेट पेपर, एक ही कंबाइंड पेपर होता था, उसी में आपका जीएस और एप्टीट्यूड वाज मिक्स्ड, आप एक बार इसको ट्राई करके देखो बेटा, ठीक है ना, दिस क्वेश्चन डजंट रिक्वायर एनी कैलकुलेशंस। नाउ द क्वेश्चन इज, ए बॉय कार्ड हिज इनिशियल्स
ऑन द बार्क ऑफ ए ट्री एट ए हाइट ऑफ 2.5 मीटर। ठीक है ना, उसने क्या किया, 2.5 मीटर हाइट पे अपने नाम का इनिशियल लेटर लिख दिया। ठीक है ना भाई, बहुत से लोगों को आदत होती है अपना नाम लिखने की पेड़ पे। ठीक है ना, चलो मान लिया उसने उसका हिज इनिशियल इज के, उसने लिखा के एंड दिस इज एट ए हाइट ऑफ 2.5 मीटर। तो जब इस ट्री का हाइट बढ़ेगा, इफ द हाइट ऑफ दिस ट्री विल इंक्रीज देन व्हाट विल हैपन विद दिस मार्क, ये मार्क भी ऊपर जाएगा कि नहीं जाएगा। माय डियर दिस मार्क विल नॉट गो अप। बच्चों को लगता होगा इफ इट इज 5 मीटर तो यहां पे 2.5 लगेगा, 5 मीटर में हाइट है 2.5, सो 15 में 7.5 हो जाएगा। सो दिस इज रॉन्ग। व्हाई रॉन्ग? बिकॉज जो ट्री होता है बेटा, इफ दिस इज द ट्री, सो कैन आई से ट्री का जो ग्रोथ होगा वो इसी के ऊपर ग्रोथ होगा बेटा। दिस पार्ट विल रिमेन कॉन्स्टेंट, जो भी ग्रोथ होगा इसके ऊपर बढ़ता चला जाएगा वो, दिस पार्ट विल रिमेन फिक्स। सो ड्यूरिंग द रेनी सीजन यू कैन सी दैट भाई जो पेड़ होते हैं उनके नए नए पत्तियां वगैरह आती हैं, कोंपले आती हैं। ठीक है ना, सो दे ग्रो लाइक दिस बट दिस पार्ट विल रिमेन कॉन्स्टेंट। सो इट मीन्स when the height of the tree will become 15, at that time also this mark will remain here at a height of 2.5 meter only, irrespective of the height of the tree. ये tree ऊपर बढ़ता चला जाएगा but this point will remain here only. Okay my dear, so this is it from my side for today's class. बाकी I would like to take some live classes. बट बच्चे लाइव क्लासेस के लिए आई नो दैट यूट्यूब हैज़ ए रिस्ट्रिक्शन ऑफ मिनिमम 1000 सब्सक्राइबर्स, तो हमने आज ही चैनल स्टार्ट किया है। सो इफ़ यू लाइक द क्लास यू कैन शेयर इट अलोंग विद योर फ्रेंड्स। सो वंस वी गेट 1000 सब्सक्राइबर्स तो हम लाइव इंटरेक्टिव क्लासेस भी करेंगे बेटा। ठीक है ना, उनमें ज़्यादा मज़ा आएगा काफ़ी। ठीक है ना, आई होप आप लोगों की थोड़ी हेल्प कर पाया मैं इसमें, एंड I pray and I'll try कि all of you will qualify CSAT. कोई भी ऐसा बच्चा नहीं बचना चाहिए जो CSAT की वजह से पेपर क्वालिफाई ना कर पाए। ठीक है, इफ़ यू थिंक कि आपका कोई भी फ्रेंड है जिसकी ये वीडियो हेल्प कर सकता है, प्लीज़ शेयर इट विद देम। ओके, थैंक यू, सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो। ओके, थैंक यू।